तो ये है इसके बैलेंसर का टाइमिंग। यहाँ पर आता है हाईलाइट मार्क इसका चेन का, ये मेन गियर है इसका। और बैलेंसर का जो है ये होता है यहाँ पर, और ये मार्क होता है इसके सामने रखना होता है, ये देखो, ठीक है। और बैक साइड में इस तरह से आएंगी ये डॉट दोनों ऊपर की साइड में। कीजिए दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, चैनल पर नए हैं तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।